या कितनी बोतल पड़ी है यहाँ पर? हाँ, दोनों बेचते हैं। 4 पीडीएफ मैंने वहां देख लिया। अब आप सोचिए हिसाब, 5 रुपए में अगर ये दिन का 100 बोतल भी निकालते 15,000 होता है, तो 15,000 अतिरिक्त कमा रहे हैं। और रेल नीति से नहीं, बाहर के बोतल से एक भी रेवेन्यू जो सरकार को नहीं जा रहा, सब इनके जेब में जा रहा है। 15,000 कहाँ से होगा सर? कितना होगा? दिन का 100 बोतल निकालेंगे, कितना होगा? 5 की गणित कमजोर है आपका। 500 रुपया होगा, और कितना होगा सर? और महीने कितना होगा? महीने कितना होगा? 15,000। तो एक दिन बेच के निकल लेते हैं क्या आप लोग? नहीं, एक दिन में तो नहीं निकलता है सर। मूर्ख मत बनाइए, मूर्ख मत बनाइए आप।